गुड मॉर्निंग एंड जय हिंद माय डियर किड्स। टुडे वी आर जस्ट गोइंग टू जस्ट रिकैप्चुलेट द होल चैप्टर ऑफ ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज। एज वी नो दैट ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर एंड कवरिंग अ लॉट ऑफ थिंग्स रिलेटेड टू ह्यूमन हेल्थ एंड सो मेनी थिंग्स रिलेटेड टू डिसऑर्डर्स इम्यूनिटी एज वेल एज वन मोर थिंग हैज बीन एडेड इन अवर सिलेबस दैट इज ड्रग्स एंड एल्कोहल अब्यूज। So my dear kids, in this chapter, what we have to elaborate? We have to elaborate the definition of health, the definition of disease, then the types of disease. So many kind of disease I have elaborated. So different kind of diseases, and then after diseases, we have to elaborate the various kind of disorders caused by worms, protozoa, fungi, and bacteria, viruses. And their symptoms as well as their treatment also as well as prevention and cure. After that portion, in this particular chapter we have just discussed about the immunity, type of immunity, how can we enhance our immunity, lymphoid organs, about primary and secondary lymphoid organs, and then we have discussed the active and passive immunity, and then after we have also elaborated the drug and alcohol abuse. So my dear kids, I have also promised you that in the next class, means the today's class, we have just recapitulate the whole chapter, that is human health and disease. So today's class is very important class, so make your full concentration and just recapitulate the whole chapter, the human health and disease. Children, in this particular chapter we have discussed the definition of health that is given by WHO, World Health Organization, that is health is the mental, social, physical and spiritual well-being of the particular person. आज मैं थोड़ा जल्दी जल्दी बताऊंगा क्योंकि पूरा चैप्टर एक साथ रिकैप्चुलेट करना है। आप ही लोग के डिमांड के अनुसार मैं पूरा चैप्टर रिकैप्चुलेट कर रहा हूँ, तो पूरा अटेंशन रखिएगा। यहाँ देखिए, फिजिकल, मेंटल और सोशल वेलबींग तीनों टेंशन होना चाहिए। और मैंने आपको बताया भी था कि WHO ने एक और वर्ड यूज किया है, स्पिरिचुअल। तो देखिए, यहाँ लिखा भी हुआ है, अ फोर्थ डायमेंशन इज स्पिरिचुअल वेलबींग, वन विच ट्रांसेंड्स फिजियोलॉजी एंड साइकोलॉजी। जो फिजियोलॉजी और साइकोलॉजी को एक साथ में मिला ले रहा है, फिजियोलॉजी से साइकोलॉजी और साइकोलॉजी से फिजियोलॉजी को एक साथ में एडजस्ट कर ले रहा है, दैट इज स्पिरिचुअल। तो स्पिरिचुअल इसीलिए आपने देखा भी है कि इधर बीच योगा का कॉन्सेप्ट इतना ज्यादा बढ़ता चला जा रहा है। एंड नाउ चिल्ड्रन, व्हाट इज डिजीज? डिजीज इज द अनपेयरमेंट, माल फंक्शनिंग ऑफ द बॉडी और बॉडी पार्ट्स, व्हिच क्रिएट्स द डिस्टरबेंस इन द फिजियोलॉजी, व्हिच कॉजेस डिजीजेस, एंड डिजीजेस आर ऑफ सो मेनी काइंड्स, कम्युनिकेबल एंड इन्फेक्शियस, दैट इज नॉन कम्युनिकेबल, इनफैक्ट कम्युनिकेबल या इन्फेक्शियस। कम्युनिकेबल या इन्फेक्शियस का मतलब ये हो गया कि the diseases which can be spread from the diseased person to healthy person, and secondary we have to discuss about the acute and chronic disease. So children, the diseases which remains for a short period of time to the particular diseased person is known as acute disease, like fever, like typhoid, like fever, and like so many, just the short period diseases. But the diseases which cast for the long period of time and becomes fatal also are called as chronic diseases, such as cancer, such as AIDS, such as hepatitis B. Children, here you are seeing that the acute disease, the effect of these diseases are less, and the chronic diseases, side effects of diseases are more. And the acute diseases are recover completely. Acute diseases completely recover ho jate hain, aur jabki chronic diseases does not recover completely, like hepatitis B वगैरह जो होते हैं, या कैंसर को ले लीजिए आप, या एड्स को ले लीजिए, ये फेटल होते हैं और व्यक्ति की जान लेकर ही छोड़ते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर कि डिजीजेज की काइंड, इन्फेक्शियस डिजीज और नॉन इन्फेक्शियस डिजीज भी थे। और उसके बाद जो है, मैंने एक और डिजीज आपको बताया था, फोमाइट डिजीज, जो कि टावेल, हैंडकरचीफ और दरवाजे और खिड़कियों के हैंडल से फैलते हैं बच्चों। और इसके बाद हम लोग अगला डिस्कस किए थे टाइफाइड के बारे में, कि टाइफाइड सिम्टम्स इसके डिस्कस किए थे, 39 से लेके 40 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर, और इसके अलावा
एब्डोमिनल पेन, एब्डोमिन में क्रैम्प होता है। मेलन मैरी के बारे में भी हम लोग डिस्कस किया कि इंग्लैंड की कुक थी मैरी मेलन, और वो जो है थाउजेंड्स ऑफ पीपल को टाइफाइड फैलाया उन्होंने, और सिम्टम्स आप हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। नाउ कम टू द मलेरिया। मलेरिया मैंने बताया था आपको बच्चों कि यह फिल्थ एयर के नाम पे रखा गया है, गंदी हवा के नाम पे मलेरिया। बाद में यह डिटेक्ट हुआ कि यह एक प्लाज्मोडियम पैरासाइट से होता है, दैट इज बिलोंगिंग टू फाइलम प्रोटोजोआ एंड द बाई होस्ट एनिमल। इट्स प्राइमरी होस्ट इज फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो एंड सेकेंडरी होस्ट इज मैन। तो प्लाज्मोडियम द मलेरिया पैरासाइट हैविंग फोर स्पीसीज, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, प्लाज्मोडियम मलेरी एंड प्लाज्मोडियम ओबेल। एंड चिल्ड्रन वी नो द आइडिया अबाउट इंक्यूबेशन पीरियड दैट प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरस इज द मोस्ट डेंजरस स्पीसीज। मैंने आपको बताया भी था कि डॉक्टर्स मलेरिया को इंडिकेट करते हैं कि कौन सा मलेरिया है, फैल्सीपेरम, वाइवैक्स, ओबेल या मलेरी, और उसी हिसाब से उनकी दवाइयाँ भी चलती हैं। थोड़ा सा मैं जल्दी जल्दी चल रहा हूँ, आप प्लीज अपने आप को एक्टिवेट रखिएगा ताकि सारी चीज़ों को दोबारा से आप अच्छे ढंग से रिकैप्चुलेट कर पाएं, और तभी ये चीज़ें मेडुला ऑब्लांगाटा में से सेरिब्रम में जाएंगी और परमानेंटली आपके पास एज ए परमानेंट मेमोरी के रूप में स्टोर होंगी। नाउ सी द लाइफ साइकिल ऑफ प्लाज्मोडियम दैट इज द मलेरिया पैरासाइट। यहाँ पर जैसे ही फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो बाइट कर रही है, मलेरिया पैरासाइट का स्पोरोजोइट स्टेज हमारे अंदर आ रहा है, लिवर सेल के अंदर जाएगा। आगे देखिए, यहाँ पर स्पोरोजोइट अंदर आया, लिवर सेल के अंदर जाएगा और वहाँ से आरबीसी के अंदर चला जाएगा, और आरबीसी के अंदर जो है डिफरेंट स्टेजेस के बाद मल्टीपल फिजन करेगा, और जिससे आरबीसीज बर्स्ट होंगे। यहाँ पर देख रहे हैं आप बच्चों, आरबीसीज बर्स्ट होंगे और कोल्ड हार्ट और कोल्ड स्टेज आएगा और हम मलेरिया से सफर करते हैं। इसीलिए मलेरिया की दवा दो तीन दिनों की नहीं होती है, ऑन द बेसिस ऑफ पर्टिकुलर पैथोजन होती है, उनके इंक्यूबेशन पीरियड के हिसाब से दवाइयाँ चलती हैं। इफ वी टॉक अबाउट द प्रिवेंशन एंड कंट्रोल ऑफ मलेरिया, देन द एलिमिनेशन ऑफ मॉस्किटो ब्रीडिंग प्लेसेस। छत के ऊपर अगर टायर के अंदर पानी है तो हम उसको हटा देंगे, कूलर के अंदर पानी है तो उसको पीरियडिकली हम चेंज करते रहेंगे, हम फुल स्लीव्स के कपड़े पहनेंगे, और इसके अलावा मॉस्किटो नेट्स, मॉस्किटो क्वाइल्स और रेपेलेंट यूज करेंगे। दीज आर द प्रिवेंशन एंड कंट्रोल ऑफ मलेरिया। सो चिल्ड्रेन, इन दिस वे वी जस्ट डिस्कस द पर्टिकुलर टॉपिक रिलेटेड टू द हेल्थ एंड डिजीज, एंड नाउ माई डियर किड्स वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द अनदर टॉपिक रिलेटेड टू ह्यूमन डिजीज सच एज डिसेंट्री। सो माई डियर किड्स, इन डिसेंट्री वी हैव सीन दैट इंटेस्टाइनल इन्फ्लेमेशन होता है। इसके अलावा स्टमक में क्रैम्प्स होगा, डायरिया होगा, और यह फेटल भी हो सकता है। डिसेंट्री जो है फेटल भी हो सकता है। एब्डोमिनल टेंडरनेस, ब्लडी स्टूल्स, मैंने बताया था पीछे आपको क्लास में कि ब्लडी स्टूल्स होंगे, फीवर होगा और वोमिटिंग भी हो सकता है। अगर अम्यूबिक डिसेंट्री की बात करें बच्चों हम, तो अम्यूबिक डिसेंट्री के दौरान एंटमीवा हिस्टोलिटिका, इससे अम्यूबिक डिसेंट्री होती है, और इससे जो है क्रैम्प्स होगा एब्डोमिनल मसल्स में और लूज मोशन, तो एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम। राइट नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द अनदर इम्पॉर्टेंट सिंड्रोम, दैट इज एड्स एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम। अभी तक कोरोना वायरस जरूर इस समय दुनिया इससे सफर कर रही है बच्चों, लेकिन एड्स को ही सबसे खतरनाक बीमारी मानी गई है अभी तक, एंड इट वॉज बॉर्न इन अमेरिका एंड इन इंडिया। फर्स्टली इट वॉज हेल्ड इन चेन्नई एंड थ्रू सेक्स वर्कर्स इट स्प्रेड थ्रू आउट द इंडिया। एंड यू नो अबाउट द नाको, यहाँ पे मैं नाको का सिंबल भी दिखा रहा हूँ आपको। नाको आप भली भांति परिचित हैं इससे, नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन जो तमाम एनजीओ नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर लोगों को एजुकेट करने का काम कर रही है रिगार्डिंग टू एड्स। ये संस्था गवर्नमेंट हॉस्पिटल के साथ में मिलकर निरोध और डिफरेंट कंडोम्स और माला डी या गर्भ निरोधक गोलियों को गांव में जो है, गांव गिराव जो हमारा देश गांव का देश है, रूरल एरियाज में यह स्प्रेड कर रही है, तेजी से लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करती है,
और लोगों को कंडोम वगैरह का महत्व समझाती है ताकि अधिक से अधिक लोग एसटीडीज से और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस से, जो कि आप जानते हैं गोनोरोहिया, सिफिलिस, हेपेटाइटिस भी और स्पेशली एड्स से बच सके। बच्चों यहाँ पर आप जानते हैं कि ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस जो कि हमारे टी लिम्फोसाइट के ऊपर अटैक करता है और 1 दिसंबर को हम लोग वर्ल्ड एड्स डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। बच्चों यहाँ पर आपको पता ही है कि ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस, एड्स वायरस जो कि हमारे टी लिम्फोसाइट्स के ऊपर अटैक करती है, इसीलिए मेडिकल साइंस में इसको HTLV भी कहा जाता है। HTLV दैट इज ह्यूमन टी लिम्फोसाइट वायरसेस। एंड चिल्ड्रेन वी हैव टू डिस्कस अबाउट द कैंसर आल्सो। सो कैंसर, यू नो द मीनिंग ऑफ कैंसर इज सेप्सिस। कैंसर का मतलब सड़ना। यहाँ पर कैंसर का मतलब है अनलिमिटेड एंड अनकंट्रोल्ड ग्रोथ ऑफ एनी सेल ऑफ बॉडी। कैंसर इज द ग्रुप ऑफ डिजीज इन्वॉल्विंग एबनॉर्मल सेल ग्रोथ विद द पोटेंशियल टू इन्वेड और स्प्रेड टू अदर पार्ट्स ऑफ बॉडी। सो कैंसर इज मेलिग्नेंट आल्सो एंड द कॉजेज ऑफ कैंसर आर सेड टू बी एज कार्सिनोजेंस। कार्सिनोजेंस में भी केमिकल सब्सटेंसेज सच एज सर्टेन सब्सटेंसेज मॉलिक्यूल्स इन टोबैको स्मोक्स, द काजल कैंसर्स आर मे बी एनवायरमेंटल एजेंट्स, वायरल और जेनेटिक फैक्टर। अगर वायरल की बात करें तो वायरसेस कॉजिंग कैंसर आर सेड टू बी एज ऑन्कोजेनिक वायरसेस। दे हैव द स्पेशल जीन ऑन्कोजेन विच स्टिमुलेट्स द अनकंट्रोल्ड एंड अनलिमिटेड ग्रोथ इन द पर्टिकुलर सेल ऑफ बॉडी। एंड नाउ सी हियर द टाइप्स ऑफ कैंसर यू हैव ऑलरेडी सीन दैट सो मेनी काइंड ऑफ काजेज ऑफ कैंसर लाइक ओबेसिटी, क्रोनिक इन्फ्लेमेशन, पुअर डाइट, न्यूट्रिशनल डेफिशियंसी, जेनेटिकल रीजन, स्ट्रेस इंसोम्निया, स्मोकिंग, एल्कोहल, इन्वायरमेंटल टॉक्सिन। सो देर आर सो मेनी काजेज ऑफ कैंसर विच आर सेड टू बी एज कार्सिनोजेंस। बट कार्सिनोजेंस आर आयनाइजिंग रेडिएशंस आल्सो लाइक एक्स रेज, गामा रेज एंड नॉन आयनाइजिंग रेडिएशंस लाइक अल्ट्रा वायलेट रेज चिल्ड्रेन विच कैन डेमेज द डीएनए आल्सो विच वी हैव सीन इन मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस। नाउ सी द वायरल डिजीजेस, स्मॉल पॉक्स, कॉमन कोल्ड, मीजल्स, हेपेटाइटिस, हर्ब्स, पोलियोमाइलिटिस, रेबीज, इबोला, कैंसर थ्रू ऑन्कोजेनिक वायरस, एड्स थ्रू HIV वायरस एंड द मोस्ट थ्रेटनिंग डिजीज फॉर द वर्ल्ड दैट इज कोरोना वायरस। सो वायरसेस कॉजिंग सो मेनी थ्रेटनिंग डिजीजेस चिल्ड्रेन। सो इन दिस वे वी हैव डिस्कस्ड अबाउट दिस पोर्शन ऑफ हेल्थ एंड डिजीज आल्सो। नाउ कम टू डिस्कस अबाउट द निमोनिया एंड अदर डिजीजेज एज वेल एज इम्यूनिटी। सो वी हैव सीन चिल्ड्रेन दैट निमोनिया इज बेसिकली द डिसऑर्डर ऑफ लंग्स इन विच द वाटरी फ्लूइड फिल्ड इन साइड द एल्विओली और एल्विओलर सैक एंड वी जस्ट फील द डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग। इट इज नॉट द नेजल कंजेशन और नोज रनिंग प्रॉब्लम, इट इज द प्रॉब्लम ऑफ लंग्स इन विच द एल्विओली और एल्विओलर सैक गेट्स फील्ड विद द वाटरी फ्लूइड चिल्ड्रेन। एंड नाउ कम टू द डिस्कस अबाउट द एस्केरियासिस। अब बच्चों हम लोग दो डिजीज ऐसे देखेंगे, हम लोगों ने पिछले क्लासेस में देखा भी है, एस्केरियासिस और एलिफेंटियासिस। ये राउंड वर्म से होने वाली डिजीज है, छोटे बच्चों के पेट में जो कीड़ी पड़ जाती है बच्चों, और रात में सोते समय वो अपने दांत को लड़ाते हैं क्योंकि एस्केरिस इज द एंडोपैरासाइट ऑफ द लार्ज इंटेस्टाइन इनफैक्ट एंड दे जस्ट इंगल्फ द फूड ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन एज वेल एज स्मॉल इंटेस्टाइन। दैट्स वाई चिल्ड्रेन फील द हंगरनेस ड्यूरिंग द स्लीपिंग टाइम। और वो अपने दांतों को लड़ाते हैं, गार्जियन समझ जाते हैं, पेरेंट्स समझ जाते हैं कि पेट में कीड़ी पड़ गई है एंड दैट डिसऑर्डर इज सेड टू बी एज एस्केरियासिस। एंड नाउ सी द राउंड वर्म एस्केरिस हियर, दिस इज एस्केरिस लुम्ब्रिकाइडिस मेकिंग द सर्कुलर शेप, दैट्स व्हाई इट इज सेड टू बी एज राउंड वर्म। एंड सी द हियर एलिफेंटियासिस, एलिफेंटियासिस जिसमें बच्चों हम लोगों ने देखा था कि आर्म्स या स्पेशली लोअर लिम्स यानी पैरों में एक कोई पैर फूल जाता है एलिफेंट के तरीके से और एलिफेंटियासिस फील पाओ या हाथी पाओ, या एक राउंड वर्म से होता है जिसको बोलते हैं बुचरेरिया बैंक्राफ्टी या बुचरेरिया मलाई। और इसके देखिए डायग्राम आप देख रहे हैं एलिफेंटियासिस का। इसके बाद
हम लोगों ने कॉमन कोल्ड के बारे में भी देखा था कि कॉमन कोल्ड के काजेज है थकावट, स्लीप का कमी होना, ओआरएसएस का एक्सपोजर होना और कोल्ड से एक्सपोजर होना, और इसमें कफ, गले में खराश, फीवर, हेडेक और रनिंग नोज, ये सब प्रॉब्लम होती है बच्चों। राइट नाउ वी आर गोइंग टू जस्ट रिकैप्चुलेट अबाउट द इम्यूनिटी, दैट इज कैपेसिटी ऑफ बॉडी टू फाइट अगेंस्ट डिजीज कॉजिंग एजेंट और यू कैन से पैथोजेंस। सो चिल्ड्रेन वी नो दैट इम्यूनिटी इज ऑफ टू टाइप्स, दैट इज इनेट, दैट इज एसोसिएटेड विद बॉडी सिंस अवर बर्थ, दैट्स व्हाई इट इज सेड टू बी एज इनबॉर्न। देख रहे हैं आप इननेट को क्या मैंने यहाँ पे इंडिकेट किया है, इनबॉर्न इम्यूनिटी, और जबकि दूसरा एक्वायर्ड जिसको एडाप्टिव इम्यूनिटी कहा जाता है, दैट कैन बी एक्वायर्ड थ्रू द एक्सटर्नल सोर्स और आउट सोर्स, एंड इट इज ऑफ एक्टिव एंड पैसिव। वी नो अबाउट एक्टिव एंड पैसिव इम्यूनिटी, वी नो दैट द एक्टिव इम्यूनिटी इज द इम्यूनिटी ऑफ बॉडी विच इज स्लो प्रोसेस, that is the our immune system producing antibodies against particular antigens, whereas passive immunity in which we take the outsourced antibodies which counteract the antigens fastly, and here we are also seeing the innate immunity which are again divided into physical, physiological, cellular and cytokine barriers. Physical barriers mein bachcho hum logo ne skin, mucus aur nasal hair ko padha tha, जबकि फिजियोलॉजिकल में हम लोगों ने टीयर्स को, आंखों में टीयर्स, टीयर्स इन आईज, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स के थ्रू गैस्ट्रिक जूस इन स्टमक एंड सलाइवा इन माउथ को देखा था। सेलुलर में हम लोगों ने तमाम WBCs को देखा, मैक्रोफाजेज, लिम्फोसाइट्स, इसनोफिल्स, बेसोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स को देखा, और साइटोकाइन्स में हम लोगों ने देखा कि साइटोकाइन्स आर द स्पेशल बैरियर्स इन विच वायरस अफेक्टेड सेल्स प्रोड्यूसिंग एंटीबॉडी and the special kind of proteins which is interferons. So in this way we have also seen the structure of antibodies, ki antibody ek special type ka protein hai jisme do heavy aur do light chains hote hain protein ke, isliye isko S2 L2 bhi kaha jata hai. S2 L2 ka matlab hi ho gaya ki do heavy chain aur do light chain. Yahan par dekh bhi rahe hain bachcho is diagram mein ki do heavy chain aur do light chain hai पॉलीपेप्टाइड चेन के, जो कि डाइसल्फाइड ब्रिज से जुड़े हुए हैं। तो इस तरीके से अगर हम लोग ह्यूमन सिस्टम, इम्यून सिस्टम की बात करें तो इनेट और एडाप्टिव दो तरीके की इम्यून सिस्टम को हम लोगों ने देखा, जो कि टी लिम्फोसाइट्स और बी लिम्फोसाइट्स पर डिपेंड करते हैं बच्चों। अगर इस डायग्राम में देखें हम लोग, यहाँ पर देखिए आप एंटीजेंस आने के बाद टी लिम्फोसाइट्स रिकॉग्नाइजिंग है, जो रिकॉग्नाइज करते हैं और बी सेल्स को इंड्यूस करते हैं एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करने के लिए, और जबकि ये हेल्पर टी लिम्फोसाइट्स हैं जो मैक्रोफाजेज की तरफ ट्रांसफॉर्म करते हैं, और मैक्रोफाजेज आर फैगोसाइट्स विच इंगल्प द पर्टिकुलर एंटीजेंस थ्रू द मेथड ऑफ फैगोसाइटोसिस, और जबकि यहाँ पर किलर टी सेल्स हैं जो कि डायरेक्टली एंटीजेंस को किल कर देते हैं बच्चों। आपने देखा यहाँ पर इम्यूनिटी एडाप्टिव और इनेट दो तरीके की होती है, इनेट के अंदर फिजिकल, फिजियोलॉजिकल और सेलुलर और साइटोकाइन बैरियर आपने देखा, जबकि एडाप्टिव या एक्वायर्ड इम्यूनिटी भी नेचुरल और आर्टिफिशियल हो सकती है बच्चों। नेचुरल में पैसिव और एक्टिव, पैसिव जो कि स्लो प्रोसेस है, यहाँ पर पैसिव देखिए मैटरनल इम्यूनिटी को भी पैसिव में रखा गया है, इसको आपको ध्यान होगा ऑलरेडी। और इसके बाद जो है हम लोग इम्यूनिटी के बाद लिम्फॉइड ऑर्गन की बात किए थे, हम लोगों ने देखा था लास्ट क्लासेस में कि बोन मेरो और थाइमस प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन है, और जबकि स्प्लीन, लिम्फ नोड, पियर्स पैचेज, अपेंडिक्स और टॉन्सिल्स ये सब जो है सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स हैं बच्चों। प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स यहाँ देखिए, प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स थाइमस एंड बोन मेरो, एंड सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन्स आर टॉन्सिल्स, लिम्फ नोड्स, स्प्लीन, पियर्स पैचेज, अपेंडिक्स एंड लिम्फ नोड्स। तो ये लिम्फ नोड दो बार दिखाई दे रहा है, वायरसेस, बैक्टीरिया, प्रोटोजुआ, फंजाई एंड वर्म्स, द डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म्स आर सेड टू बी एज पैथोजेंस, और इनके लिए तीन चीजें होनी चाहिए, पैथोजेन का होना, ससेप्टेबल होस्ट का होना और कंड्यूसिव इन्वायरमेंट का होना, ताकि आसानी से यह फैल सके।
हम लोगों ने इसी चैप्टर में बच्चों एलर्जी के बारे में पढ़ा, जब हमारा इम्यून सिस्टम किसी पर्टिकुलर सब्सटेंस के थ्रू किसी पर्टिकुलर सब्सटेंस के अगेंस्ट एग्जैगरेटेड रिस्पॉन्स शो करता है तब उसको हम एलर्जी बोलते हैं। एंड सब्सटेंसेज आर सेड टू बी एज एलर्जेंस। आप यहाँ देख रहे हैं कि एलर्जी से स्किन में रैशेज भी हो सकते हैं और स्निजिंग, कफिंग और वाटरी आईज, ये इसके कॉमन सिम्टम्स हैं। स्निजिंग, कफिंग, वाटरी आईज, ये इसके कॉमन सिम्टम्स हैं। स्किन में रैसेज एलर्जी से हो सकता है, एलर्जेंस कुछ भी हो सकते हैं, कोई भी सब्सटेंस हो सकते हैं, लाइक पॉलन ग्रेन्स, लाइक डस्ट पार्टिकल्स, लाइक सनशाइन आल्सो। सो यू आर सीइंग हियर डिफरेंट काइंड ऑफ एलर्जी चिल्ड्रेन। एंड नाउ सी द ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स आल्सो। वी हैव डिस्कस्ड ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स आल्सो इन दिस चैप्टर। दैट इन ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स वी हैव सीन दैट सम पार्ट ऑफ बॉडी डायरेक्टली अटैक्स द अनदर पार्ट ऑफ बॉडी एंड कॉजिंग द ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स। So my dear kids, in this way we have just recapitulated the whole chapter of human health and disease today, because in the last class we have discussed about the drugs and alcohol abuse also. So बच्चों कुल मिला के इस चैप्टर में हमें क्या क्या पढ़ना है, हेल्थ के बारे में, डिजीज के टाइप्स के बारे में, इसके बाद जो है कॉलरा, टाइफाइड, डिसेंट्री, मलेरिया, इन सब के सिम्टम्स और काजल एजेंट्स के बारे में, मलेरिया पैरासाइट की लाइफ साइकिल, एड्स और कैंसर, हर तरीके के काजल एजेंट्स और एड्स, एचआईवी वायरस की लाइफ साइकिल, और इसके बाद इम्यूनिटी, डिफरेंट काइंड ऑफ इम्यूनिटी, इननेट और एक्वायर्ड, एंटीबॉडी का स्ट्रक्चर, डिफरेंट काइंड ऑफ लिम्फोइड ऑर्गन्स, प्राइमरी और सेकेंडरी, और उसके बाद वी हैव टू डिस्कस अबाउट द ड्रग एंड एल्कोहल एब्यूज। तो माई डियर किड्स, इन दिस वे वी हैव कम्प्लीटेड द चैप्टर ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज। In the next class, we shall start the next chapter of microbiology. Thank you.